हेलो गाइस, हमारे पास ये सुपर स्प्लेंडर आई है। इसको मस्त खोल रहा है। इसको जो है किक में कुछ भी जान नहीं है इसके अंदर, और कस्टमर का कहना है इसमें 18,000 रुपये मैं लगा चुका हूँ। अब इसको खोल के बताते हैं। और इसमें मोबिल कैसा निकला है, बिल्कुल ख़राब मोबिल, और लीकेज की भी प्रॉब्लम है इसके अंदर। और ये देखिए ये कैसा काम किया है। नट की जगह उसने 18,000 रुपये में उसको ये नट नहीं मिला। हाँ, ये बाइक है। अब देखते हैं इसमें खोल के इसमें क्या इशू आता है।